চুরির চব্বিশ ঘন্টার মধ্যে চুরি যাওয়া বাইক উদ্ধার ইন্দোনেপাল সীমান্ত থেকে উদ্ধার হল বাইক গতকাল বিকেলে শিব মন্দিরে হালের মাথা থেকে একটি বাইক চুরি ঘটনা ঘটে সিসিটিভি ফুটেজে লক্ষ্য করা যায় এরপর ঘটনার বিবরণে মাটিগাড়া থানায় লিখিত অভিযোগ দায়ের করেছেন বাইকের প্রকৃত মালিক জুয়েল লামা ঘটনা তদন্ত নেমে সিসিটিভি ফুটেজ খতিয়ে দেখে এবং সূত্রকে কাজে লাগিয়ে বৃহস্পতিবার দুপুরে ইন্দো নেপাল সীমান্ত থেকে বাইকটিকে উদ্ধার করল পুলিশ এলাকার বিভিন্ন সিসিটিভি ফুটেজ কাজে লাগিয়ে এবং সূত্রকে কাজে লাগিয়ে খড়িবাড়ি থানা অন্তর্গত ভারত নেপাল সীমান্ত দেবীগঞ্জ এলাকা একটি এলাকা থেকে ওই বাইকটিকে উদ্ধার করে মাটিকাড়া থানা পুলিশ তবে ঘটনায় কেউ গ্রেপ্তার হয়নি এখনো পর্যন্ত এদিকে চুরির বাইক উদ্ধার হয় খুশি প্রকাশ করেছে ওই যুবক গোটা ঘটনা তদন্ত শুরু করেছে পুলিশ में लगा दिया तो हलेरमा था शिव मंदिर हलेरमा मैं वीडियोग्राफी करता हूँ अच्छा। सर, सरकार टी वी जैसे तो, उस पर काम करता हूँ तो हर रोज वहीं पर रखा था पार्किंग पे रखता था पर अब कल पता नहीं कैसे वो सी सी टी वी पर क्या मैंने में, देखा रात को जाते जाते समय मेरा सी सी टी वी में बाइक ही नहीं तो फिर मैंने कलीग को पूछा तो मेरा तो बाइक ही नहीं है और हम लोग ढूंढने निकल गया तो सी सी टी वी में मैं आया फिर देखा तो दो जन एक तो स्कूटी में था और एक जन पैदल चला के मेरा आराम से बाइक ले के चला गया तो बाइक तो लॉक था मैंने तुरंत ही जैसे कि बीस मिनट बाद मतिका थाना आया तो बीस मिनट बाद कंप्लेन कर दिया सर को नहीं नहीं मैंने कॉल किया था सर को अपडेट के मैं कॉल कर रहा था सर वो अपडेट के लिए कॉल कर रहा क्या हुआ मेरा बाइक क्या हुआ सर सर लोग बोला है तुम्हारे बाइक के लिए निकला हूँ तुम्हारे बाइक के अभी बॉर्डर पे हूँ तो लास्ट में अभी जा के सर को कॉल किया तो तब तो बोला सर साढ़े बजे आने के लिए बोला तो सीधा